सभी को मेरा क्रांतिकारी जय भीम। साथियों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि ये बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर की प्रतिमा है जो विजयपुर बस स्टैंड पर लगी हुई है। लेकिन आज हमारे कुछ लोगों की वजह से या शासन प्रशासन किसी की भी मान लीजिए की वजह से आज प्रतिमा इस स्थिति में है कि आप यहाँ प्रतिमा के पास देख सकते हैं कि किस तरह से ये ढेर पड़ा हुआ है, जिस पर बेशुमार लेटरिन का ढेर है, जिस पर कोई व्यक्ति यहाँ बैठ भी नहीं सकता है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि लेटरिन जस्ट प्रतिमा के सामने ढेर पड़े हुए हैं लेटरिनों के। यहाँ पार्क की स्थिति कुछ ऐसी है, इतनी दयनीय है कि ना तो उसको शासन प्रशासन ना नगर पालिका इसकी ओर कोई ध्यान नहीं है। मैं अपने समाज के सभी साथियों, बंधुओं एवं भीम आर्मी के कार्यकर्ताओं से कहना चाहता हूँ कि अगर शासन प्रशासन हमारे महापुरुषों की इज्जत नहीं कर रहा है तो आप क्यों सोए हुए हो। सभी लोग आएं और इस पर विशेष ध्यान दें, जिससे क्या है यहाँ ये स्थिति बनी हुई है। ऐसा पूरे विजयपुर में आप घूमकर देख लीजिए, चाहे वो किसी भी महापुरुष की मूर्ति हो, ऐसी स्थिति आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो सभी लोग अधिक से अधिक संख्या में इस पोस्ट को शेयर करें, जिससे क्या है इस स्थिति में बदलाव हो। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ गेट भी इस अवस्था में तोड़ के डाल दिया गया है कि इसको लगाया भी नहीं जा सकता, जिसमें कितनी लेटरिन डली हुई हैं, पता नहीं किसी इंसान की हैं या किसी जानवर की। सभी को मेरा क्रांतिकारी जय भीम, जय संविधान।